बात करते हैं हार्ट के रिदम की। हार्ट जो है नॉर्मल लोगों के अंदर बिल्कुल नॉर्मल तरीके से रेगुलरली बीट कर रहा होता है और जो बीट्स पर मिनट होती हैं वो 60 to 100 के दरमियान रेंज करती हैं। अगर एक बंदे का दिल रेगुलर धड़क रहा हो लेकिन 60 टाइम्स पर मिनट से कम धड़क रहा हो तो उसे हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। इसकी बहुत सारी कॉजेस हो सकती हैं। अगर 100 टाइम्स पर मिनट बट रेगुलरली धड़क रहा हो तो उसे हम टैकीकार्डिया कहते हैं। इसकी भी बहुत सारी कॉजेज हो सकती हैं। फिब्रिलेशन एक खतरनाक सिचुएशन है जिसमें मोर देन 100 बीट्स पर मिनट होती हैं और इरेगुलर हार्ट बीट होती है। इस सिलसिले में तो आपको फौरी तौर पर एरिथमिया होता है चूंकि, तो डॉक्टर से राब्ता करना चाहिए।